एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। सूचना अनुसार आज बढ़ तापमात्रा कमिब शीत जी उदयगिरी 6 डिग्री छुईला पारद। तेबे आगक केउ अंचल को शीत सहित कुहुडीर मात्रा अधिक रही नहीं संपूर्ण अपडेट जानिबा, किंतु ता पूर्व वीडियो गुटे लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा शेयर करंतु। आपण माने जदि आम चैनल रे प्रथम थर पई वीडियो देखुथांती ताले एबे सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जेबे भी जेकोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथमे आम चैनल रे पाई परिबे। ताहाले लेट न करी चलंतु खबर उपर नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार जी उदयगिरी 6 डिग्री छुईला पारद। मंगलवार कंधमाल जिला जी उदयगिरी सर्वनिम्न तापमात्रा 6.5 डिग्री रेकर्ड होईछि। सेहीपरि भुवनेश्वर में मंगलवार सकाळे तापमात्रा 13.8 डिग्री रेकर्ड करा जायछि। स्वाभाविक ठार 1.1 डिग्री कम थिला। उपकूल ओडिशा रे 12 रु 15 डिग्री, अभ्यंतरीण ओडिशा रे 10 रु 14 डिग्री सेल्सियस मध्य तापमात्रा रहुछि। तेबे आसंता 7 दिन जाए राज्य में पाग सुखिला रहिबो। गोटे रु 2टी स्थान में कुहुडी देखा जाई पारे। मुख्यतः कलाहांडी, कंधमाल, सुंदरगढ़, केन्दुझर रे कुहुडी देखा जाई पारे। तेबे आसंता 23 तारिख ठारू सामान्य तापमात्रा बढ़ी पारे बोली आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु कहा जायछि। सेपटे पाणीपाग विशेषज्ञ कहते आज बढ़िबो तापमात्रा, कमिबो शीत। आकाश निर्मल जुगु गत सप्ताह धरी ठंडा अनुभूत हेउथिला, किंतु आज तापमात्रा बढ़िबार संभावना रही। तेबे उपकूल, अभ्यंतरीण, उत्तर और पश्चिम भाग में शीत अनुभूत होउछि। तेबे आज उत्तर पश्चिम भारत में एक पश्चिम झड़ सृष्टि हेबो। एहार प्रभाव में 22 रु 23 तारिख मध्य राज्य में वर्षा हेबार संभावना रही। अभ्यंतरीण समेत पश्चिम ओडिशा रे वर्षा होई पारे। एथिसह उपकूल जिलार केतेक स्थान में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा हेबार संभावना रही। मंगलवार राज्यर विभिन्न स्थान में घन कुहुडी देखा देइथिबा बेले अनेक स्थान में 10 डिग्री तले रही तापमात्रा। तेबे आपण माने वर्तमान वीडियोटी को केउ जिल्लारू देखुचंते एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ता कमेंट माध्यम रे हमकु जणांतु। जय जगन्नाथ।